गुड इवनिंग, गुड इवनिंग ऑल ଚାଲ ଫଟାଫଟ ଲାଇଭ ଆସିଯା ସବୁ। ସୁନିତା ତୁମର ଜିଏସ, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ କୁବେର, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ସୁନିତା ତୁମର ଜିଏସ ଆଉ କରେଣ୍ଟ ଆଫେୟାର୍ସର ମେଣ୍ଟର ମୁଁ ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି ଓଡ଼ିଶା ଏକ୍ଜାମରେ ଜୋର ଗୁରୁର ଇ ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ପ୍ଲାଟଫର୍ମକୁ। ଓକେ, ଏଇଟା ଏମିତି ଗୋଟେ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଯେଉଁ ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ ଆମେ 18ଟା ଭର୍ଣ୍ଣାକୁଲାର ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ କ୍ଲାସେସ୍ ପାଉଛେ, ସବୁଯାକ କ୍ଲାସେସ୍ ଆମେ ଫ୍ରି ଅଫ୍ କଷ୍ଟରେ ପାଉଛେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଫ୍ରି ଅଫ୍ କଷ୍ଟର ଫାଇଦା ଉଠେଇ ନିଅ ଆଉ ଚାଲ ସମସ୍ତେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କ୍ଲାସ୍ କର, ଫଟାଫଟ ସମସ୍ତେ ଲାଇଭ ଆସିଯାଅ। ଚାଲ ଫଟାଫଟ ଲାଇଭ ଆସିଯାଅ। କୁଆଡ଼େ ଗଲା କିରେ ଦେଖାଯାଉନି କିଛି। ଚାଲ ପିଡିଏଫ, ଆଜିର ପିଡିଏଫ ବି ତୁମକୁ ସବୁ ମିଳିଯିବ, ସବୁଦିନର ପିଡିଏଫ ପରି ତୁମକୁ ପିଡିଏଫ ର କୌଣସି ଅସୁବିଧା ହେବ ନାହିଁ। ପିଡିଏଫ ପାଇଁ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଓଡ଼ିଶା ଏକ୍ଜାମ ରେଜଲ୍ଟ ଗୁରୁର ଟେଲିଗ୍ରାମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଜଏନ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଟେଲିଗ୍ରାମ ଚ୍ୟାନେଲ ଜଏନ୍ କଲେ ତୁମକୁ କ୍ଲାସେସ୍ ର ରେଗୁଲାର ଅପଡେଟ୍ ବି ମିଳିଯିବ, ଯେତେ ବି ଏକ୍ଜାମ ଆସୁଛି ସେ ଏକ୍ଜାମ ରିଲେଟେଡ୍ ସବୁ ରେଗୁଲାର ଅପଡେଟ୍ସ ମିଳିଯିବ, ଆଉ ତୁମମାନଙ୍କୁ ପିଡିଏଫ ବି ଆଭେଲେବଲ୍ ହୋଇଯିବ। କ୍ଲିୟର? ଓକେ, ତ ସେଥିପାଇଁ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଓଡ଼ିଟ୍ ହେବାର ନାହିଁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ସେସନଟାକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସମସ୍ତେ ଲାଇଭ୍ ଆସିଯାଅ, ସେୟାର କରିଦିଅ, ଟିକେ ସେୟାର କରିଦିଅ ନିଜ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ ମାନଙ୍କ ସହିତ। ଆଉ ଯିଏ ବି ଲାଇଭ୍ ଅଛ ଟିକେ ହ୍ୟାଲୋ ହାଏ ଯାହା ବି ଅଛ ଟିକେ କହିଦିଅ। ଚାଲ କଣ ପଚାରିଛି ସେ, ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଇଜ୍ ଆନ୍ ଅଟୋନମସ୍ ଏଜେନ୍ସି ଦାଟ କମ୍ସ ଅଣ୍ଡର ଦ ଏଜେସ୍ ଅଫ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ୟୁନିଅନ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି। ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନ, ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ସେଟା ଗୋଟେ ହେଉଛି ଅଟୋନମସ୍ ଏଜେନ୍ସିଟା, ସେ କାହା ଅଣ୍ଡରରେ ଆସୁଛି ବା କୋଉ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଣ୍ଡରରେ ଆସୁଛି? ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ ପ୍ରଦୀପ, ଗଡ୍ ବ୍ଲେସ୍ ୟୁ ବାବୁ। ଆନ୍ସର କଣ ହବ କୁହ, ବି ହବ ଆନ୍ସର। ବାବରେ, ଆଉ ଥରେ ମତେ ଥଣ୍ଡା କାଶ ସର ସବୁ ବହିଲାଣି। ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଆଇଟି ହବ। ହଁ, ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନଟା ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଆଇଟି ହବ କି ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ହବ? ଓକେ, ଆନ୍ସର ହବ ଏ, ଦାଟ ଇଜ୍ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି। ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଯୋଉ ଅଛି ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନଟା, ଓକେ ସରି, ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ସେଟା ଗୋଟେ ଅଟୋନମସ୍ ବଡିଟା ବା ଅଟୋନମସ୍ ଏଜେନ୍ସିଟା ସେଟା, ଓକେ, ଯୋଉଟା କି କଣ ହେଇଛି, ଯୋଉଟା କି ଆମର ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଯୋଉ ଅଛି ଡିଏସ୍ଡି ବା ତାକୁ କୁହାଯାଏ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି, ତା ଅଣ୍ଡରରେ ଆସିଛି। ଓକେ, ତ ନର୍ମାଲି ୟାର କାମ ହେଲା କଣ, ନର୍ମାଲି ଆମର ଯଦି ୟୁନିଅନ ବଜେଟ୍ କଥା ଦେଖିବା, ଓକେ, ବଜେଟ୍ 2023-24 କଥା କହିବା। ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ ତନୁ, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଓକେ, ବଜେଟ୍ 2023-24 କଥା ଯଦି ଦେଖିବା, ଏଥିରେ ଆମର ନର୍ମାଲି କେତେ ସରି 2000 କ୍ରୋର, ଓକେ, 2000 କ୍ରୋର ର ଗୋଟେ ଆଉଟଲେ ହେଇଛି, ମତଲବ 2000 କ୍ରୋର ଆମର ଏଟା ଦିଆଯାଇଛି, ଯୋଉଥିରେ ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଫାଉଣ୍ଡେସନଟା ବୁଷ୍ଟ କରାଯିବ, ଇନୋଭେସନ ଆଇଡିଆ ସବୁ ଆସିବ ଇଣ୍ଡିଆ ଭିତରେ, ଓକେ, ରିସର୍ଚ୍ଚ କରାଯିବ ସେ ଷ୍ଟଡି ଗୁଡାକୁ, ସେ ସେଇ ହିସାବରେ ଆମର ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସେସବୁ ଆମର ଡେଭଲପ କରାଯିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ବୁଝିପାରୁଛ କି ନାହିଁ କୁହ, ଏତିକି କ୍ଲିଅର ଅଛ ସମସ୍ତେ? ୟେସ୍ ଅର୍ ନୋ? ହଁ କି ନାଇଁ କୁହ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ,
When is the International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation observed? तनु प्रदीप आउ जन किए अछंती कुबेर When is the International Day of Zero Tolerance? When is the International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation observed? February 1, 2, 4, 6. मत आज लगुनि क्लास सरला भाई कहीं रे बिजी अच्छु हाँ आंसर हम फेब्रुवरी 6 आंसर हम फेब्रुवरी 6 ओके इंटरनेशनल डे ऑफ जीरो टॉलरेंस जोटे कि फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन रो हमरो ऑब्जर्व करा जो छे केबे फेब्रुवरी 6 रे सब वर्ष कोन पे ग्लोबल अवेयरनेस क्रिएट करबा पई कोन करियो पई ग्लोबल अवेयरनेस क्रिएट करबा पई ओके गॉट इट जेते ग्लोबल अवेयरनेस अछि सेइ सब को हमरो ग्लोबल अवेयरनेस क्रिएट हबो को इशू को नेके जो इश्यू टा हमरा फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन अछि फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन को ता ऊपर हमरो लोक मान को अवेयरनेस देबा पई एति पई फेब्रुवरी 6 तारिख दिन एवरी ईयर फेब्रुवरी 6 रे हमरो कोन करा जाउ छि हमरा इंटरनेशनल डे ऑफ जीरो टॉलरेंस हमरो ऑब्जर्व करा जाउ छि ओके ए डेट एस्टैब्लिश करा इतला 2003 रे ओके 2003 तारीख रे फेब्रुवरी 6 रे हमरो जो जीरो टॉलरेंस डे जोटा सेटा हमरो हेतिला ओके नॉर्मली कोन पे हेतिला जित्ते बेले हमरो कंप्लेन हेतिला फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन ऑफिशियली डिक्लेअर हेतिला तो सेति पई जीरो टॉलरेंस टू एफजीएम टू माने कोट हेतिला अफ्रीका रे हेतिला फेब्रुवरी 6 रे फर्स्ट एटा हेतिला अफ्रीका रे जेन देन एटा कबे इंटरनेशनल डे ऑफ जीरो टॉलरेंस बेले घोषणा करा जाय छी ओके यस ठीक है शेयर कर दियो समस्ते शेयर कर दियो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन निसार इज एन अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जॉइंटली डेवलप्ड बाय इसरो एंड व्हिच अदर कंट्री स्पेस एजेंसी निसार गोटे इंटरनेशनल गोटे माने अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट टा ओके निसार इज एन अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जोटे कि जॉइंटली डेवलप्ड ही छि ओके कहा द्वारा इसरो द्वारा ओके आउ कहा से तो इसरो आउ को कंट्री रा स्पेस एजेंसी मिसी के हमरो निसार ओपन करि चंदी कुह माने निसार माने सैटेलाइट हमरो कर डेवलप्ड ही छि को जापान यूएसए इजराइल फ्रांस कौन हम आंसर जापान यूएसए इजराइल एंड फ्रांस हाँ यूएसए बोथ आर रॉन्ग कंग्रेचुलेशंस बोथ आर रॉन्ग हाँ कि नहीं हाँ तो निसार जोटा को हमारा कौन कहा जाए नासा नासा इसरो ओके नासा इसरो सिंथेटिक अपर्चर ओके सिंथेटिक अपर्चर राडार गॉट इट
नासा बा इजरो जोडे गोटे सिंथेटिक एपेचर रडार टा ओके बा नासरा इजरो मिसे के जोडा हिचे सेटा गोटे अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट टा जोडा की जॉइंटली हमरो डेवलप्ड हिचे नासा द्वारा आउ हमरो इंद्रान इसरो बा हमरो इजरो द्वारा ओके तो ए जो एसयूवी साइज सैटेलाइट टा ओके ए जो एसयूवी साइज सैटेलाइट टा सेटा कोन हबो ये शिफ्ट हिचे हमरो इंडिया को ओके कहा द्वारा गोटे कार्गो द्वारा गोटे कार्गो कंटेनर द्वारा फ्लाइट रो कार्गो कंटेनर द्वारा ओके कार्गो कंटेनर फ्लाइट द्वारा से फ्लाइट लेटर दिस मंथ रे सेटा कोन आइछि आम कंट्री को कोन करा जाइछि माने शिफ्ट करा जाइछि आम कंट्री को पठा जाइछि ओके तो इट इज एक्सपेक्टेड टू बी लॉन्च्ड इन आउटर स्पेस इन 2024 ओके एटा को एक्सपेक्टेड करा जाउ छी एटा को ऑलरेडी शिफ्ट हे गेलानी इंडिया को ओके बट एटा एक्सपेक्टेड करा जाउ छी कि एटा लॉन्च करा जिवो आउटर स्पेस रे ओके आउटर स्पेस रे एटा लॉन्च हबो 2024 रे ओके 2024 रे एटा हमरो कोन करा हबो लॉन्च हबो कबे फ्रॉम द सतीश धवन स्पेस सेंटर कोड हबो एटा सतीश धवन स्पेस सेंटर गॉट इट बुझी पारु छ कि नाही को जो आमर नॉर्मली मु तुमको अगेन कह दउची निसार जोटा के गोटे नासा और इजरो रो जॉइंट रे डेवलप्ड हेचे सेटा आमर ऑलरेडी शिप हे जाइची इंडिया को कार्गो कंटेनर द्वारा आ फ्लाइट फ्लाइट रो कार्गो कंटेनर जो थाए सेथरे आ एटा लंच हबो आमर 2024 मास 24 रे ओके आउ एटा लंच के करिवो एटा करिवो के हमरो सतीश धवन स्पेस सेंटर जोटा हमरो सतीश धवन स्पेस सेंटर से लंच करिवो ओके मैम अका एक करम 9 एएम रे शो करूची आज 9 एएम रे क्लास है पक्की बुझी परले ने प्रदीप कौन कहूच माम करो बुझी पाले नि को को आउतर को तो निसार को हो बस प्रोवाइड करिवो क्रिटिकल इंफॉर्मेशन गुडा कोन माने अर्थ रे जते सब क्रॉस्ड अछि आइस शीट्स अछि इकोसिस्टम्स ओके ए सब गुडा करो क्रिटिकल इंफॉर्मेशन गुडा को से निसार जे से प्रोवाइड करिवो क्लियर बुझु छ कि नहीं हां कि नहीं ओके नेक्स्ट क्वेश्चन मीडियम डेंसिटी अमरफोस आइस मीडियम डेंसिटी अमरफोस आइस व्हिच वाज सीन इन द न्यूज वाज क्रिएटेड इन ए कंटेनर फिल्ड विथ व्हिच मटेरियल मीडियम डेंसिटी जोड़ा अमरफोस आइस था सेटा हमरो देखा जाउ छै बहुत टाइम रो न्यूज रे सेटा गोटे क्रिएट करी छी ओ माने वाज एटा गोट क्रिएट हे छै गोटे कंटेनर फिल्ड रे को मटेरियल सहित मैम नोटिफिकेशन 9 एएम रो शो कर हो छि जे सकले क्लास हेतला की मोर नोटिफिकेशन 9 एएम शो हो छि ना गायत्री मैम करो काली 9 एएम रे क्लास हो छि हां गायत्री मैम करो काली 9 एएम रे क्लास हो छि बा कोन हबो प्लास्टिक स्टेनलेस स्टील वाटर पेपर कोन हबो कोरे जल्दी को मोर नाई नेम रे क्लास शो करची नाई तो गायत्री मैम करो काली 9टा रे भी क्लास होची कल सकाल 9 एएम रे गायत्री मैम क्लास अच्छी संडे रे भी अच्छी कल भी अच्छी जय जगन्नाथ श्रीकांत आंसर कह मत कौन हम स्टेनलेस स्टील ओके बी हम आंसर दैट इज स्टेनलेस स्टील ओके
मीडियम डेंसिटी जोटा के अमर फर्स जहाँ को आम एम डीए भी कहा जाए ओके कौन कहा जाए एम डीए भी कहा जाए ओके मीडियम डेंसिटी अमर फर्स जोटा कि एम डीए कहा जाए ओके से एम डीए आइस टा गोटे न्यू फर्म अच्छी न्यू फर्म अफ आइस टा गोटे नुआ फर्म रोटे आइस टा जोटा कि रिसेंटली डिस्कवर कर साइंटिस्ट मान ओके एम डीए गोटे आइस टा जोटा कि नुआ फर्म अफ आइस जोटा कि डिस्कवर्ड है साइंटिस्ट मान द्वारा ओके साइंटिस्ट माने कहते कि आइस रो सेम डेंसिटी और स्ट्रक्चर अच्छी वाटर भाया ओके वाटर भाया आर डेंसिटी और स्ट्रक्चर सेम अच्छी वाटर भाया ठीक अच्छे तो ये आइस जोटा अच्छी से आमर साइंटिस्ट माने क्रिएट करके गोटे कंटेनर रे करते जो से जो कंटेनर करते से कंटेनर टा गोटे स्टेनलेस स्टील बॉल भाया था ओके स्टेनलेस स्टील बॉल मतलब स्टील रो गोटे बॉल भाया था आउटा कि माइनस 200 डिग्री सेल्सियस रहा ओके तो एटा से माने बने तो यही जो एम डी आईस तार कौन सी प्रकार ऑर्डर स्ट्रक्चर नहीं ओके तार गोटे स्ट्रक्चर अच्छे वाटर पड़िया बट तार कौन सी प्रकार ऑर्डर स्ट्रक्चर नहीं डेनसीटी मानते तार स्ट्रक्चर दुईटा जाक सेम अच्छी वाटर पर ओके ये प्रोवाइड कौन करिबो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करिबो कौन पे मैंने नॉर्मली ये कौन करिबो प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर मैंने वाटर रो कौन कौन प्रॉपर्टी अच्छी से विषय ताकु जानिबा पाए ताकु बुझिबा पाए हमको ये कौन अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करिबो ओके मिच्छुआ भाई आसिले तुमर क्लास रो नोटिफिकेशन शो करूनी नोटिफिकेशन बटन दबाओ शो करिवो ओके क्लियर नोटिफाई मी जो लिखा है नी सेतरे करो शो करिवो गॉट इट एतिके बुझिला कि नहीं सबू नेक्स्ट क्वेश्चन इंडिया एनर्जी वीक इज ऑब्जर्व्ड इन इंडिया ड्यूरिंग व्हिच मंथ इंडिया रो जो एनर्जी वीक टा ऑब्जर्व हेची इंडिया रे ओके को मंथ रे होची टा सेप्टेम्बर डिसेंबर फेब्रुवारी जून तमें गोटे काम करो तुम्हार यूट्यूब को अपडेट कर दियो सेकंड जिन नोटिफिकेशन जो बटन अच्छे ना से ऊपर क्लिक कर दियो से नोटिफाई हो जाए गुड मॉर्निंग देखो कौन पागल भाग मैंने कौच किए हाँ माड़ुआ उड़ा उड़ा आंसर कह मत कौन हम मुझे पचारे तुम आउ कौन कौन गपुच इंडिया एनर्जी वीक केबे ऑब्जर्व करा जाए को मंथ रे जून रे प्रदीप कोचे फेब्रुवारी रे हाँ यस फेब्रुवारी रे इंडिया एनर्जी वीक सेटा जो हमरा ऑर्गेनाइज्ड करा जाए फेब्रुवारी रे और फेब्रुवारी 6 to 8 को 6 to 8 रे फेब्रुवारी 6 to 8 रे हमरा इंडिया रे कौन हमरा एनर्जी वीक इंडिया एनर्जी वीक जोटा सेलिब्रेट करा जाए ओके तो यार ऑब्जेक्टिव कौन ये जो लॉन्ग वीक इवेंट जो हुए गोटे द ऑब्जेक्टिव ऑफ द वीक ओके ये जो इंडिया एनर्जी वीक रो मेन ऑब्जेक्टिव हबा से शोकेस करिबो कौन इंडियाज इन्फ्लुएंस एज ए लीडर इन द एनर्जी ट्रांजिशन इंडिया रे एनर्जी ट्रांजिशन रो से होची गोटे लीडर बोली ओके ओके तार मेन ऑब्जेक्टिव होची कि एटा गोटे एते लंबा गोटे वीक इवेंट करा जाए जो थ्री से शो केस करे कि से इंडिया इन्फ्लुएंस कर इंडियाज इन्फ्लुएंस एज ए लीडर इन एनर्जी ट्रांजिशन एनर्जी ट्रांजिशन पाई से लीडर हिसाब रे काम करुचे तो जेते बेले एटा इनॉग्रेटेड करथिला 2023 रे इंडिया एनर्जी वीक तो प्राइम मिनिस्टर मोदी कोन करथिले लॉन्च करथिले इंडियन ऑयल्स अनबटल्ड इनिशिएटिव ओके
तो जेते बेले अमर एटा एनर्जी ट्रांजिशन टा जोडा अमर एनर्जी वीक हेतिला 2023 रे ओके ओके तो सेही टाइम रे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लॉन्च करथिले इंडियन ऑयल्स अनबॉटल्ड इनिशिएटिव ओके जोटा इन्वॉल्व करिवो यूजिंग रिसाइकल्ड पॉलिएस्टर ओके से कौन करिवो से इन्वॉल्व करूची यूजिंग रिसाइकल्ड पॉलिएस्टर एंड कॉटन फॉर क्रिएटिंग रिटेल कस्टमर अटेंडेंट्स एंड एलपीजी डिलीवरी पर्सनल यूनिफॉर्म्स इनहांस ऑयल इंडोर सोलार कुकिंग सिस्टम आउ हमरो कोन रोल्ड आउट करिवो कमर्शियल पर्पजेस पई ओके तो एही टाइम रे सीए इनिशिएटिव भी करी थी कि जेते सब रिसाइकल्ड पॉलिएस्टर यूज करा जीवो हाँ कि नहीं अनबॉटल्ड इनिशिएटिव करी थी से ओके तो नॉर्मली ए टाइम रे कोन हेतिबो से कॉटन कॉटन क्रिएट माने नॉर्मली कोन पॉलिएस्टर और कॉटन करा जीवो कोडा रिसाइकल्ड कॉटन कॉटन और पॉलिएस्टर हबो ओके जोटा कि हमर रिटेल कस्टमर माने यूज कर परिबे एलपीजी डिलीवरी पर्सन मानकर यूनिफॉर्म बना जीवो ओके ए सब जिंस सोलार कुकिंग सिस्टम सब जिंस अनबॉटल्ड इनिशिएटिव जोटा सेही टाइम रे ही करथिले क्लियर बुझी पारु छ कि नाही यस और नो ए भाई ये दुईटा जक कोन होउछन्ति रे हां कह ए भाई दीटा जक खाली झगड़ा लेनी अरे निज निज भीतर के झगड़ा होचो क्लास करू ना निज निज भीतर बाड़िया पिटा होचो हां कुट्टी भी जान जाना दी जणा को छोटो जवाब ले होचो मिशन अंत्योदय सर्वे 2022-23 रिलेटेड टू व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरी मिशन अंत्योदय सर्वे जोटा कि 2022-23 रे ओके से को कैटेगरी को रिलेट्स करूची अर्बन एरियाज रूरल एरियाज मेट्रोपॉलिटन सिटीज म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस कौन हबा रे दि जन झगड़ा हवा बंद करो क्लास करो आंसर हम बी ओके आंसर कौन हम आंसर हम बी प्रदीप तुम्हारा आंसर करेक्ट अच्छी श्रीकांत भी करेक्ट अच्छी दैट इज कौन रूरल एरियाज मिशन अंत्योदय रूरल एरियाज ओके देखुन झगड़ा हो तो नॉर्मली अडॉप्टेड करथिले यूनियन बजेट 2017-18 रे ओके मिशन अंत्योदय ओके गोटे क्वेश्चन एमती थिला तो मु तुमको दे दे जाने के अच्छा ठीक अच्छे तो अडॉप्टेड इन यूनियन बजेट ओके जेते बेले यूनियन बजेट 2017-18 लॉन्च हेतिला सेही टाइम रे अडॉप्ट करा जेतिला मिशन अंत्योदय जोटा कि कौन कवर्जेन्स कर अकाउंटेबिलिटी कर फ्रेमवर्क कर तर मेन फ्रेमवर्क है सी कौन ऑप्टिमम यूज ऑफ एंड मैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेस ओके जी रिसोर्सेस आलोकेट ताको ऑप्टिमम यूज करा ओके तो 27 मिनिस्टर डिपार्टमेंट्स अच्छा मिनिस्ट्री बा डिपार्टमेंट से माने तांकु जहाँ भी हमरो रिसोर्सेस अलोकेटेड करा जाउछे सेटा से ऑप्टिमम यूज करियो मतलब मैक्सिमम यूज करिबे ओके इट्स ओके नो प्रॉब्लम ओके तो एइत पई हमरो कोन हबो जेते सब वेरियस प्रोग्राम्स अछि डेवलपमेंट करिया पे रूरल एरियाज रो तारो मैक्सिमम यूज करा जिवो एट दैट इज कॉल्ड अंत्योदय ओके मिशन अंत्योदय क्लियर हां कि नहीं यस और नो ओके नेक्स्ट क्वेश्चन व्हेन इज द वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे ऑब्जर्व्ड इन इंडिया
केबे वर्ल्ड रो थ्रिफ्ट डे ऑब्जर्व करा जाए अक्टूबर 27 30 नवंबर 4 नवंबर 7 तुम मैंने आंसर करो ना मु गोटे मिनट रे आसचे गोटे मिनट रे ओके को आंसर को तो माने कौन होगा नवंबर 4 लागू छी ओके कौन होगा अक्टूबर 30 ओके अक्टूबर 30 तारीख क्लियर ठीक है जी तो 98th ईयर सेलिब्रेशन ऑफ द वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे सेटा मार्क करा जाए 30 अक्टूबर रे ओके 30 अक्टूबर दिन 98 वर्ष वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे हमर इंडिया रे कौन करा जी सेलिब्रेट बा ऑब्जर्व करा जाई थिला ओके द फर्स्ट इंटरनेशनल थ्रिफ्ट कांग्रेस व्हिच वाज हेल्ड इन मिलान ओके फर्स्ट इंटरनेशनल थ्रिफ्ट कांग्रेस जोटा के मिलन थे हितला इटली मिलान रे ओके इटली मिलन रे जो हितला 1924 रे ओके हा डिक्लेयर्ड द अक्टूबर 31st एज द वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे से माने कोन कहितले से माने कहितले अक्टूबर 31st को से माने वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे मनेबे बोली कहितले ओके तो फर्स्ट इंटरनेशनल थ्रिफ्ट कांग्रेस जो हेल्ड इतला इटली मिलान इटली रे हितला ओके ठीक अछि तो मेन एम कोन जो सेलिब्रेट करबार थ्रिफ्ट डे रो ए दिन हमर इज टू चेंज आवर बिहेवियर टुवर्ड द सेविंग एंड कांस्टेंटली रिमाइंड अस इंपोर्टेंस ऑफ द वेल्थ ओके धन संपत्ति ओके धन संपत्ति केमिति हमर लाइफ को हम बिहेवियर को हमर माने टुवर्ड्स बिहेवियर एनीबॉडी ओके लोक मानक बिहेवियर केमती आम चेंज करुचे ये सब कंस्टेंटली हमको रिमाइंड करुचे कि वेल्थ रो इम्पोर्टेंस कौन से वर्ल्ड थ्रिफ्ट डे आमर सेलिब्रेट करा जाउचे बा ऑब्जर्व करा जाउचे 30 अक्टूबर रे ओके ये ये जो वर्ष दिस ईयर रो थीम कौन थिला सेविंग प्रिपेयर्स यू फॉर द फ्यूचर जदि आम सेविंग करबा देन दैट विल हेल्प यू फॉर द फ्यूचर ओके ओके जदि आम एटा रखी देख गोटे डायलॉग अच्छे ओके सेविंग इज बेटर देन अर्निंग ओके सेविंग इज बेटर देन सेविंग इज बेटर देन अर्निंग दैट मीन्स कौन तमे सेविंग करबा पूर्वरु सॉरी अर्निंग करबा पूर्वरु तमे सेविंग करबा सेटा सबटु बेस्ट कारण अर्निंग सब बेले हे पारि नथाय थ्रिफ्ट इन द सेंस माने हमरो लाइक प्रॉपर्टी ए सब जिंस ओके थ्रिफ्ट डे सेति पे माने कोन वेल्थ ऊपर टोटल एटा ओके तो सेविंग इज बेटर देन अर्निंग देखो तमे जदि सेव करके रखिथिबो आज जदि तम पर जॉब नै ए सब जिंस नै देन तमे से जिंसटा यूज कर पारिबो जदि तमे कंटिन्यूअस जॉब करथिबो सेव करु नथिबो देन किछि फायदा न सेविंग इज बेटर देन अर्निंग अर्निंग करबा पूर्व सेविंग करबा बहुत जरूरी ओके
माने जहां भी अच्छी तुम पाखरे ओके ना ना अक्टूबर 30 रे ही होची इंडिया रे अक्टूबर 30 रे होची बट इन डिक्लेयर करी थिला इटली कि 31 रे करबा पाई ओके हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आज क्वेश्चन सात्विक सराज ओके सात्विक साईराज देन रांकी रेड्डी सात्विक साईराज रांकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी द फर्स्ट इंडियन पेयर टू विन ए सुपर 70-50 टूर्नामेंट प्लेज विच स्पोर्ट्स सात्विक साईराज एंड देन सात्विक साईराज रांकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ओके से सुपर 75 टूर्नामेंट जीती थी से को स्पोर्ट्स खेलु चंदी ओके बढ़िया कथा अर्निंग इज बेटर देन प्लानिंग यस कौन अब टेनिस बैडमिंटन स्क्वाश टेबल टेनिस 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 बैडमिंटन स्क्वाश टेबल टेनिस कौन अब आंसर हाँ घरे जोड़ा दोचन सेड़ा सर्विंग करिबो आगोना घरे जोड़ा दौरान सेटा सर्विंग कर आंसर कौन हम डी हब पपलू कौच डी हब पपलू कड़े जाइल कि बैडमिंटन सॉरी आउ सात आठ मिनट क्लास करिबा पळेबा आउ कोन तो इंडियन पेयर जे कि सात्विक साईराज रांकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ओके से माने फ्रेंच ओपन सुपर 70-50 टाइटल जोटा हमरो से स्ट्रेट गेम विक्ट्री करी थिले ओके ओवर चाइनीज थाला पे सॉरी थाई पे ओवर चाइनीज थाई पे ओके इन द मेंस डबल फाइनल रे कोन से बैडमिंटन ओके मेंस डबल फाइनल रे से जीती थिले ठीक अछि बट जे सात्विक आउ चिराग से माने रनर अप थिले 2019 एडिशन रे ओके तो सेति पई से इंडियन ओपन सुपर 500 बीच से जीती थिले कॉमनवेल्थ गेम्स रे गोल्ड जीती थिले थॉमस कप एंड वर्ल्ड चैंपियनशिप रे ब्रोंज जीती थिले से कोन कोन जीती थिले कह दउ छी देखो ओके अगड़े कच्चे ओके दे हैव आल्सो वन द वर्ल्ड टूर टाइटल सच एज द एचटी 2019 ओके से माने वर्ल्ड टूर टाइटल भी जीती थिले ओके थाईलैंड ओपन एंड 2022 इंडियन ओपन ओके 2022 रे से इंडियन ओपन भी जीती थिले तो से तंकर टोटल कोन कोन जीती थिले मु तुमको ऑलरेडी एटा पीडीएफ दे देबी तमे पीडीएफ रे भी देखि पारिबो क्लियर पीडीएफ रे भी तमे चेक करि पारिबो बुझी पार्छ कि नहीं तो इंडियन पेयर सात्विक रांकी रेड्डी और चिराग शेट्टी से माने कौन है मान फ्रेंच ओपन जोटा सुपर 750 टाइटल से जीती चंदी क्लियर बुझी पार लगे ना जोटा कि हमारा मेंस डबल फाइनल था गॉट इट एती की क्लियर अच्छा समझते यस और नो हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच कंट्री लॉन्च द लैब मॉड्यूल नेम मेंटियन फॉर इट्स स्पेस स्टेशन को कंट्री लॉन्च करिछि गोटे लैब मॉड्यूल ओके तार नेम देछि मेंगटियान आउ एटा गोटे माने तार स्पेस स्टेशन पे रशिया यूएसए चाइना इजराइल कौन हा आंसर को जल्दी
ଏତେ ଲାଷ୍ଟ ବେଳକୁ ପିଲା କଣ ଆସୁଛନ୍ତି କିରେ କ୍ଲାସ ପାଇଁ? ଏ ସେସନଟା କଣ ପାଇଁ? ଓଟିଟି, ଓଏସଏସଟି, ବିଇଡି, ଜେଟି ନା? ଏ ସେସନଟା ଏଥିପାଇଁ କାହିଁକି ହବ? ମୁଁ ଯାହା ବି କ୍ଲାସ ନଉଛି, ଯେତେ ବି ଅପକମିଂ ଏକ୍ସାମ ଆସୁଛି, ଓକେ, ଯେତେ ବି ଅପକମିଂ ଏକ୍ସାମ ଆସୁଛି ସବୁ ପାଇଁ, ମୁଁ ଯାହା ବି କ୍ଲାସ ନଉଛି ସବୁ ଅପକମିଂ ଏକ୍ସାମ ପାଇଁ, ଓକେ, କେବଳ ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର ଏଇସବୁ ପାଇଁ ନୁହେଁ, ବୁଝିଲୁ? ଏ ତନୁ, ଏଟା କଣ ଦୋକାନ? ହଁ, ଆନ୍ସର କଣ ହବ? ଆନ୍ସର ହବ ଚାଇନା, ଓକେ, ଆନ୍ସର କଣ ହବ? ଆନ୍ସର ସରି, କୁଆଡେ ଗଲା, ଆନ୍ସର କଣ ହବ? ଆନ୍ସର ହବ ଚାଇନା, ଓକେ। ତ ଚାଇନା କଣ କରିଛି ରିସେଣ୍ଟଲି? ଗୋଟେ ଲ୍ୟାବ ମଡ୍ୟୁଲ ମାନେ ବନେଇଛି, ତାକୁ ସେ ମ୍ୟାଙ୍କିଆନ ବୋଲି କହୁଛି, ଓକେ, ଯୋଉଟା କି ତାର ସ୍ପେସ ଷ୍ଟେସନର ଗୋଟେ ପାର୍ଟଟା, ଓକେ, ସେ ଗୋଟେ ସ୍ପେସ ଷ୍ଟେସନର ଗୋଟେ ପାର୍ଟଟା ଯୋଉଟା କି କରେଣ୍ଟଲି ଅଣ୍ଡର କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଅଛି, ଓକେ। କରେଣ୍ଟଲି କଣ ଅଛି? କରେଣ୍ଟଲି ଏଟା ଅଣ୍ଡର କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଅଛି, ବୁଝିପାରୁଛ କି ନାହିଁ? ଓକେ। ତ ସେ ସେକେଣ୍ଡ ଲ୍ୟାବ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ ଯୋଉଟା କି ସେ ଲଞ୍ଚ କରିଛି, କାହା ଦ୍ୱାରା? ଲଙ୍ଗ ମାର୍ଚ୍ଚ 5BYT, ଓକେ, ଲଙ୍ଗ ମାର୍ଚ୍ଚ 5TYT। ଆଣ୍ଡ ଏଟା କଣ ସେ କରିବ? ଏଠି ମାନେ ଏଟା ୟୁଜ କରାଯିବ ଷ୍ଟଡିଙ୍ଗ ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଭିଟି, ଓକେ, ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଭିଟି ଉପରେ ସେ ଷ୍ଟଡି କରିବା ପାଇଁ। ଆଳୁ 2 କିଲୋ ନେଇକି ଯିବୁ? କୋଉ ଆଳୁ କିରେ? ହଁ, ଫ୍ରିରେ? ତୁ ବି ଫ୍ରିରେ ଆଳୁ ନବୁ? ପପୁଲୁ, କଣ ଏମିତି ହଉଛି ରେ? ଓକେ, ଚାଇନା କଣ କରୁଛି? ସେକେଣ୍ଡ ଲ୍ୟାମ୍ପ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଲଞ୍ଚ କରିଥିଲା କରିଛି ଅଲରେଡି, ଯୋଉଟା କି ଲଙ୍ଗ ମାର୍ଚ୍ଚ 5TYT, ସେଟା ସେ ୟୁଜ କରିବ କଣ ପାଇଁ? ମାଇକ୍ରୋଗ୍ରାଭିଟି ପାଇଁ ଷ୍ଟଡି କରିବା ପାଇଁ। ଆଉ ସେ କ୍ୟାର ଆଉଟ କରିବ, କାହାର ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିବ? ଫ୍ଲୁଇଡ୍ସ ଫିଜିକ୍ସ, ଓକେ, ଫ୍ଲୁଇଡ୍ ଫିଜିକ୍ସ ଉପରେ ସେ କଣ କରିବ? ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିବ। ମାଟେରିଆଲ ସାଇନ୍ସ ଉପରେ ବି ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିବ, ଓକେ, ଓକେ। ଦେନ କମ୍ବୁଷ୍ଟେସନ ସାଇନ୍ସ, କମ୍ବୁସନ ସାଇନ୍ସ ଆଉ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଫିଜିକ୍ସ, ଓକେ। ଏଇ ସବୁ ପାଇଁ ସେ କଣ କରିବ? ତା ପାଇଁ ସେ ଯୋଉ ଲ୍ୟାବରେ ସେ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ସେ ଷ୍ଟଡି କରିବ, ଓକେ। ଦେନ ଭେଣ୍ଟିଆନ ଲ୍ୟାବ ଯୋଉଟା କି ହୁଇଚ ଯୋଉଟା କି ସେ ଆର୍ଲିଅର ମାନେ ହୁଇଚ ହୁଇଚ ସେଣ୍ଟ ଆର୍ଲିଅର ଆର୍ଲିଅରଲି ଯୋଉଟା ମାନେ ବହୁତ ପୂର୍ବରୁ ଯୋଉଟା ଅଛି, ସେ ଫୋକସ୍ଡ କଣ କରିବ? ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ଆଉ ସ୍ପେସ ଲାଇଫ ସାଇନ୍ସ ର, ଓକେ। ଚାଇନା କଣ କରିଛି? ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡାକ କରୁଛି, ଓକେ। ଚାଇନାର ଲ୍ୟାବ ହୋଇଛି ମାଡୋଲ କଲ୍ଡ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଆନ, ମନେ ରଖ ସମସ୍ତେ, ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଆନ। ଆଉ ଗୋଟେ ସେ କରିଛି ଲଙ୍ଗ ମାର୍ଚ୍ଚ, ଓକେ, ତ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ଭେଣ୍ଟିଆନ। କ୍ଲିଅର, ବୁଝୁଛ କି ନାହିଁ? ହଁ, ପପ୍ଲୁ, ବୁଝୁଛୁ କି ନାହିଁ ରେ? ମ୍ୟାମ ତନୁ ଦିଦି ପଚାରୁଛି କଣ ପେନ ପଚାରୁଛି କଣ ପାଇଁ ଆସିଛ? କଣ ପାଇଁ ଆସି କଣ ତମମାନେ ହଉଛ ରେ? ସବୁଦିନ ଖାଲି ଝଗଡା କରୁଛ। ସେ ଆଳୁଦମ ତିଆରି କରୁଥିବେ ମ୍ୟାଡାମଙ୍କ ପାଇଁ, ସେ ପାଇଁ ଜଏନ କରି। ଭଗବାନ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ, ଜୋଜିଲା ପାସ ହୁଇଚ ୱାଜ ସିନ୍ ଇନ୍ ଦ ନ୍ୟୁଜ ରିସେଣ୍ଟଲି। ଜୋଜିଲା ପାସ ଯୋଉଟା କି ନ୍ୟୁଜ ରେ ବି ଦେଖାଯାଉଛି, ୱାଜ ଇଜ ଲୋକେଟେଡ ଇନ ହୁଇଚ ଷ୍ଟେଟ ଅର ୟୁନିୟନ ଟେରିଟୋରି? ସିକିମ, ଲଦାଖ, ଅରୁଣାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲ? ଏଟା ଲାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ, ଆଉ କରିବାନି, ଓକେ। ଆଜି ମୋ ଦେହଟା ଭଲ ଲାଗୁନି ରେ। ଲଦାଖ, ଆନ୍ସର ହବ ଲଦାଖ, ଓକେ। ଲାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ, ଆଉ କରିବାନି।
तो जोजिला डे जोटा कि आमर कौन है जोजिला डे वाज कमेमोरेटेड एट जोजिला वार मेमोरियल सेलिब्रेटेड एट गैलेंट एक्शन बाय द इंडियन ट्रूप्स इन ऑपरेशन बिशोन इन 1948 आमर जोजिला डे गोटे आमर हेइथिला जोटे कि जोजिला वार मेमोरियल सेलिब्रेट करथिला ओके जोजिला वार में से कौन सेलिब्रेट करथिला गोटे गैलेंट एक्शन हेइथिला मतलब बहुत बड़ा एक्शन हेइथिला इंडियन ट्रुप्स मानक द्वारा ओके ऑपरेशन बिशोन जोटा कि 1948 रे हेइथिला ओके ऑपरेशन बिशोन जोटा कि 2 दिन केमती कि रे काली क्लास अछि ना ऑपरेशन बिशोन जोटा कि 1948 रे हेइथिला ओके तो सेती पई जोजिला डे हमरो कमेमोरेट होची बस होची ओके द कमेमोरेशन ऑफ द डे वाज मार्क्ड बाय द कमांडर ड्रास ब्रिगेड ओके ड्रास ब्रिगेड जे कि एटा को मार्क करथिले आ ए डेटा सेलिब्रेट माने ऑब्जर्व करबा पई कहिथिले ओके जोटा कि से कोन थिले ले बेस्ट फायर एंड फूरी क्रॉप्स रो थिले ले रो थिले ओटे ले लद्दाख जो अछि ना तो ले रो से कोन थिले ले बेस्ट फायर एंड फ्यूरी फ्यूरी क्रॉप्स ता जोटा सेठे ए जिनसटा थिला ओके तो ए डेटा कोन हेतला मार्क कर हेतला कमांडर ड्रास ब्रिगेड ओके जोटा कि ले बेस्ट फायर एंड फ्यूरी ट्रुप्स रहितला ओके तो इंडियन आर्मी कौन करले यूज करले टैंक ओके फॉर द फर्स्ट टाइम इंडियन आर्मी ए जो हमरो हेथिला ऑपरेशन टा ऑपरेशन बिशोन सेतिरे से फर्स्ट टाइम हमरो टैंक यूज करीथिले फर्स्ट टाइम तन्नो तुम माने आज खाइबा को दबनी हां एते सब बड़ा बड़ा जेंसो कोचो मते ना ओडिसा जीव इच्छा लाणी तो इंडियन आर्मी यूज करथिले फर्स्ट टाइम टैंक ओके लाइक हमरो माने कोन पई एट सच हाइट्स एंड लिबरेटेड द जोजिला पास ओके जोजिला पास जोटा कि पाकिस्तान इंट्रोड्यूडर थिला ओके तो से जोजिला पास को से कोन करथिले लिबरेटेड करथिले ता हाइट्स को ए सब जिंस तो सेथि पई आर्मी माने कोन करथिले इंडियन आर्मी से टैंक फॉर द फर्स्ट टाइम यूज करथिले ओके क्लियर एतिके समस्ते बुझिल हाँ कि नहीं कह हाँ कंप्लीट हवनी ओके पीडीएफ तुमको ये मिल जाव तो कई भी पीडीएफ पे ओरिड हबनी तुम सांग मान सहित तो प्लीज समस्ते शेयर कर दियो ओके प्लीज समस्ते शेयर करो सांग मान सहित तो बहुत सारा पिला सिना लाइव क्लासेस कले भल लगे बो, तुम मैंने पिला ही बहुत कम हो तो केमिति क्लास करवा कह हाँ बहुत सारा पिला आस तो लाइव क्लास कर भल लगे बो। नाई रागुनि रे मुगुनि मु जम्मा भी रागुनि मो देह भल लगुनि रे ओके तो ओडिशा एग्जाम रेचल गुरु रा टेलीग्राम चैनल को समस्ते ज्वाइन कर जा सो दैट तुमको पीडीएफ भी मिल जाव रेगुलर क्लास रो अपडेट मिल जाव तो कहीं भी भूलिबनी क्लासेस को ज्वाइन करो आउ लाइव आसो क्लास तो सब भल लगे तुम मान को क्लास करबा पई ओके ठीक अच्छे चलो जो मैंने नुआ भी अच्छा क्लासेस रे मैंने ऑलरेडी देखु जो मैंने सब्सक्राइब करनी हो लाइक करनी हो शेयर करनी हो कमेंट रे लिखो क्लास केमती लगुचे ओके आउ तुम मानको बहुत बहुत धन्यवाद तुम मैंने क्लासेस लाइव करुचो जो मैंने अच्छा क्लास पे।